हेलो दोस्तों, ये देखिए हमारा वीआरएफ सिस्टम एसी का कॉपर पाइपिंग हो रहा है। ये देखिए प्रॉपर मतलब पाइपिंग हो रहा है। ये देखिए अपना अभी काम कर रहे हैं बंदे, अपने सारे लगे हुए हैं, दोस्त भाई लोग हैं सब। ये देखिए वाइप जॉइंट लगा हुआ है जो हमारे दूसरे एसी को यहाँ से ब्रांच से जाएगा, बाकी सीधी पाइप पे जाएगी। ऐसे आगे अब ब्रांच ब्रांच निकलता रहेगा। यहाँ से देखिए ब्रांच निकल रहा है जो कि आगे से आगे जाती रहेगी पाइप पे। अब यहाँ से हमारी पाइप ये अंदर हो गई, यहाँ से फिर बैंड होके इधर हो गई। देखिए वीआरएफ सिस्टम काम करने का मतलब प्रॉपर तरीके से बैंड होना चाहिए, चीज़ें प्रॉपर तरीके से होना चाहिए, सपोर्टिंग वगैरह सारा कुछ ना बिल्कुल एक प्रॉपर तरीके से। अगर बंदा करे ऐਵੇਂ पाइप डाल दे सप्लिट जैसा है, सीधा सा पाइप डाल दे। देखिए यहाँ पे भी, यहाँ पे देखिए आ रहा था फायर वाली पाइप, नीचे से हमें बैंड करके ले जाना था, फिर हमने उसके फिर देखिए यहाँ से हमने प्रॉपर तरीके से किया। इसके बाद ऊपर से देखिए ले जाइए, यहाँ पे हर एक एसी में गया हुआ है ब्रांच, यहाँ से देखिए इधर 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 इधर